तो अगर आप खर्राटे ले रहे हैं हाँ, तो उसके दो ही कारण हो सकते हैं, या तो नाक के अंदर सेप्टम में कुछ प्रॉब्लम हो, हाँ। ईएनटी में बहुत लोग बताएंगे, और दूसरा कई बार जब सोते हैं तो जीभ थोड़ी सी पीछे हो जाती है, और ये मोटे लोगों में हुँ, एक बहुत कॉमन है स्नोरिंग में। हुँ, तो स्नोरिंग इज ए साइन ऑफ मेटाबॉलिक इल हेल्थ। उसको हम लोग कहते हैं कि इसको स्लीप एपनिया या ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया है। हुँ, स्लीप एपनिया मतलब खर्राटे लेने लगता है, हुँ। ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। तो जो लोग खर्राटे ले रहे हों, ज़रूरी नहीं हर एक को हो, पर ज़रूर एक बार हेल्थ चेकअप करा लें कि लिवर में फैट है या नहीं।